दोस्तों क्या आप लोगों को पता है कि समुद्र के ऊपर ब्रिज कैसे बनाए जाते हैं? इतने तेज बहाव में फाउंडेशन किस तरीके से बनाई जाती है? तो चलिए दोस्तों जानते हैं। दोस्तों इसकी फाउंडेशन बनाने के लिए सबसे पहले हमें कोफर डैम बनाना होता है। कोफर डैम हमारा शीट पाइल के थ्रू बनाया जाता है। और दोस्तों ये शीट पाइल क्या होती है? आपको सामने दिख रहा होगा, ये लोहे की बड़ी बड़ी जो प्लेट्स हैं, इसी को शीट पाइल कहा जाता है। अब ये कोफर डैम दोस्तों किसी भी शेप में हो सकते हैं। कोफर डैम बनने के बाद दोस्तों इसके अंदर का जितना भी पानी है वो निकाल लिया जाता है और इसी के अंदर हमारा फाउंडेशन तैयार किया जाता है। फाउंडेशन तैयार होने के बाद हमारा पियर कैप और उसके ऊपर जितना भी सेगमेंट होता है वो रखा जाता है और इसी तरीके से हमारा ब्रिज तैयार हो जाता है। अब दोस्तों मेन चीज ये आती है कि जब भी हम कोई कोफर डैम बनाते हैं तो वहां पे लीकेज की बहुत समस्या होती है। इस लीकेज से बचने के लिए दोस्तों हमें कौन सा केमिकल इस्तेमाल करना चाहिए, अगर आप लोगों को पता है तो आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा।